फ्रेंड्स वेलकम टू माय न्यू क्लास। आज हम करेंगे साउंड ऑफ यू। पिछले कुछ वीडियो में मैंने आपको ए आई ओ साउंड के बारे में बताया। इसमें हम यू के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले है नाउन, नेक्स्ट है हमारा प्रोनाउन, फन, बन, रन, जंप, टी यू बी टब, बी यू टी बट, नेक्स्ट है हमारा टी ओ यू सी एच टच, यू एम बी आर ई डबल एल ए अम्ब्रेला, वाई ओ यू योवर, नेक्स्ट है हमारा मच, नेक्स्ट है हमारा टच, उसके बाद है हमारा फनी, नेक्स्ट है हमारा स्टूडेंट्स, नेक्स्ट है हमारा एस यू एन सन, नेक्स्ट है हमारा एल यू सी के लक, पी एल यू सी के प्लक, नेक्स्ट है हमारा रिक्वेस्ट, नेक्स्ट है हमारा ग्राउंड, उसके बाद है हमारा जी यू ए वी ए गवावा, नेक्स्ट है हमारा माउथ, उसके बाद है हमारा नट, बट, कट, शट, नेक्स्ट है हमारा, उसके बाद है हमारा अमाउंट, नेक्स्ट है हमारा कंप्यूटर, कंप्यूटर के बाद है हमारा हट, हर्ट, नेक्स्ट है हमारा आउटडोर, जंक, बंक, नेक्स्ट है हमारा जंगल, हंट, हंटर, उसके बाद है हमारा माउंटेन, नेक्स्ट है हमारा यूट्यूब, उसके बाद है हमारा फेमस, नेक्स्ट है हमारा बटरफ्लाई, नेक्स्ट है हमारा रिफ्यूज, ग्लैमर, नेक्स्ट है हमारा आवर, ओ यू आर आवर, नेक्स्ट है हमारा पिक्चर, पी आई सी टी यू आर ई पिक्चर, नेक्स्ट है हमारा स्क्वायर, कंपाउंड, नेक्स्ट है हमारा मिनट,
फिर से थे हमारे यू साउंड के वर्ड। वीडियो कैसे लगे वीडियो को लाइक करें, कमेंट्स करें, शेयर करें। थैंक्स टू वॉच माय वीडियो।